तो भाई ये एक कस्टमर का ब्लूटूथ स्पीकर आया था और ये ऑन तो हो रही है पर इसमें से आवाज़ नहीं आ रही है। ये प्रॉब्लम है इसमें। आप लोग देख सकते हो मैंने ऑन किया पर इसमें से कोई भी आवाज़ नहीं आई है। बिल्कुल भी कोई आवाज़ नहीं आ रही भाई लोग, आप लोग देख सकते हो। तो चलो हम इसे खोल के देखते हैं इसमें क्या प्रॉब्लम से रिपेयर करते हैं। तो भाई मैंने इसे खोल लिया है और ये रहा इसका स्पीकर। और आप लोग देख सकते हो इस स्पीकर में से दोनों तार छूट चुके हैं। तो आप लोग देख सकते हो ये दोनों तार रहे क्यों, एक माइनस एक प्लस, और ये दोनों तार स्पीकर से छूट चुके हैं। तो हम इन्हें सोल्डिंग करके देखते हैं ये चलता है कि नहीं। तो हम इसके माइनस वाले तार को स्पीकर के माइनस वाले टर्मिनल में जोड़ लेते हैं सोल्डिंग की मदद से। चलो मैं इसे जोड़ लेता हूँ। और इसके प्लस वाले तार को हमें स्पीकर के प्लस वाले टर्मिनल में जोड़ देना है। मैं इसे भी जोड़ लेता हूँ फटाफट से। तो मैंने दोनों तारों को स्पीकर में जोड़ लिया है, आप लोग देख सकते हो। और हम स्पीकर को इसमें फिट कर लेते हैं जैसे था। तो चलो हम इसे अब फिट कर लेते हैं और एक बार चेक करके देखते हैं ये चलता है कि नहीं। तो मैंने इसे ऑन कर लिया। Welcome to Taxico Music World. तो भाई Bluetooth लोग आप लोग mode. देख सकते हो ये ऑन हो गया और इसमें से आवाज़ भी आ रही है। तो चलो मैं इसे स्क्रू को फटाफट से कस लेता हूँ। चलो मैं इसे कस के एक बार और आपको इसमें सॉन्ग प्ले करके दिखा देता हूँ। ठीक है भाई। तो सबसे पहले मैं इसे ऑन कर लेता हूँ। Welcome to Taxico Music World. Bluetooth mode. तो भाई ये ऑन हो चुका है और हम इसे सॉन्ग प्ले करके इसमें आपको दिखाते हैं। तो आप लोग देख सकते हो इसमें सॉन्ग बज भी रही है अच्छी तरीके से। बिल्कुल अच्छी तरीके से सॉन्ग बज रही है, आप लोग देख सकते हो। और कोई प्रॉब्लम भी नहीं है। तो भाई आपको ये वीडियो कैसा लगा? अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मैं ऐसे ही और वीडियो लाता रहूँगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो, तब तक के लिए।